हेलो दोस्तों, ये देखिए गोदरेज का फ्रिज है। 1 डेढ़ साल में गैस की प्रॉब्लम आ चुकी है। आइए ये देखते हैं गैस कहाँ से लीकेज हुई है। ये देखिए कंप्रेसर का वाइब्रेशन से डिस्चार्ज लाइन पर एल्यूमिनियम लगा पंच से गैस निकल गई है। पहले सक्शन चार्जिंग लाइन को काट देंगे, फिर डिस्चार्ज लाइन पर अच्छे से ब्रेजिंग करने लगता हूँ। एनआरबी पिन वाले को ब्रेजिंग कर देते हैं। अब आता है गैस डालने का नंबर, कंप्रेसर पर 8 6 और इसका रिजल्ट बहुत अच्छा है। वो आप देख रहे हैं सक्शन पाइप पर आइस आ चुकी है।